अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज का भाई लेकर आया है एक गेमिंग केस, जो एक इकोनॉमिकल गेमिंग केस है और ये एक महंगे तरीन केस की फंक्शनैलिटी और फीचर रखता है। इसमें कूलर सपोर्टेड भी है, लिक्विड कूलर सपोर्टेड भी है और इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती हैं। पहली वीडियो में आपने देखा होगा, मैंने BSU मंगवाया था, वो एक AU टेक्नोलॉजी से मंगवाया था। वो AU टेक्नोलॉजी से मैंने ये भी मंगवाया है। इसकी बॉक्स पैकिंग आप देख सकते हैं, कितनी अच्छी बॉक्स पैकिंग की हुई है इसकी। तो आज इसको अनबॉक्स करेंगे और देखेंगे इसमें क्या क्या चीज़ें मिलती हैं हमें। और केस तो लेके आ चुके हैं, तो इसकी थोड़ी बहुत सिनेमैटिक और एनिमेटेड वीडियो देखना तो बनता है। तो देखते हैं वीडियो को। तो ये हमारा बॉक्स पैक है, आप देख सकते हैं। ये हमारे बॉक्स पैकिंग हुई है फर्स्ट प्लेट की तरफ से। फर्स्ट प्लेट ने की पैकिंग की हुई है, उनका डब्बा है, आप देख सकते हैं। और ये हमने AU टेक्नोलॉजी से मंगवाया है। आप इसकी पैकिंग देख सकते हैं। ये थर्माकोल के इन्होंने सपोर्ट दिए हैं ताकि ये इसको डैमेज ना आए आते वक्त। चलो इसको निकालते हैं। चले भाई, इसका उठाते हैं घूंघट और देखते हैं कैसा है। तो भाई एक टेम्पर्ड ग्लास बिल्कुल फ्रंट पर है और एक टेम्पर्ड ग्लास लेफ्ट साइड पर है। आप इनकी फिनिशिंग दे सकते हैं। और इन्होंने देखें वार्निंग का दिया हुआ है। और ऊपर हमारा दिया हुआ है मैग्नेटिक शीट, जिससे हमारी डस्ट अंदर नहीं जाती है बिल्कुल भी। इसको निकाल कर देखते हैं। ये देखें आप, ये मैग्नेटिक शीट है। यहाँ से एयर फ्लो काफ़ी अच्छा होगा हमारा PC का, जिससे हमारा मदरबोर्ड अच्छा परफॉर्म करेगा, हमारा PC भी अच्छा परफॉर्म करेगा। तो आप ये देख सकते हैं, इन्होंने ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है। ये हमारा हेडफोन का है और ये हमारा LED का है। जो LED लाइट चलेंगी हमारी अंदर, जो फैंस में चलती हैं, वो LED लाइट्स का कंट्रोलिंग यहाँ से होगी। और हमारा ये हो गया है लाइट का, लाइट स्विचिंग। और ये हमारा हो गया है ऑडियो का, ये हो गया है हेडफोन का। ये हमारा USB, ये USB 2.0 के हैं ये दोनों, और ये है 3.1 का। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। मुझे तो बेहतरीन लगा प्रोडक्ट, प्रीमियम क्वालिटी है। इसका आप साइड का लुक दिखा देते हैं आपको। ये देखें आप। अच्छा, इन लोगों ने ये स्क्रूज दिए हैं, जब हम मदरबोर्ड लगाएंगे तो ये स्क्रूज यूज़ कर सकते हैं। इसमें क्या क्या, इसके पहले टेम्पर्ड ग्लास निकालते हैं, फिर आपको हम नीचे का दिखाएंगे इसमें है क्या। जो हमें सामने आप देख सकते हैं, ट्रांसपेरेंट हमें ऐसे फैन मिलते हैं फर्स्ट प्लेयर की तरफ से। आपको मैं क्लोजअप लुक दिखाता हूँ। देखें, काफ़ी अच्छे लुक वाले फैंस हैं इनके। 120 mm के फैंस हैं, जो फर्स्ट प्लेयर की इन्होंने ब्रांडिंग की है, जो फर्स्ट प्लेयर की तरफ से आए हैं हमारे ये फैंस। एक फैन पीछे है। चलिए अब इसका निकालते हैं साइड पैनल, जहाँ पर हमारी वायरिंग होती हैं, वायर्स मैनेजमेंट होती हैं। तो उसको निकाल के देखते हैं कि हमारी वायर मैनेजमेंट कैसे होगी बाद में आगे। तो कोशिश करेंगे। ये निकल आया है, ये आप देख सकते हैं। काफ़ी इसकी ना अच्छा वेट है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इनकी बिल्डिंग क्वालिटी कितनी अच्छी है। इसको रखते हैं साइड पे। अब इस पर देखते हैं कि हमारी वायरिंग कैसे होगी। यहाँ पर वायर मैनेजमेंट के लिए जगह दी है, ताकि हम जितने भी वायर्स हो हम यहाँ पर अलग से सेपरेट से मैनेज कर सकें और हमारा लुक भी खराब ना हो। यहाँ पर हमारा मदरबोर्ड लगेगा, आप देख सकते हैं। मदरबोर्ड की जगह दी हुई है, एग्जॉस्ट के लिए जगह दी हुई है, ताकि हमारा मदरबोर्ड गर्म ना हो। PSU और हार्ड ड्राइव के इंपोर्ट करने की जगह है। यहाँ पर हमारा जो है हार्ड ड्राइव इंपोर्ट होता है,
यहाँ हमारा PSU इंपोर्ट होता है। और नीचे देखें आपने इन्होंने जाली लगा के ताकि हमारा जो PSU है, और ये देखें उभरा हुआ हमारा वो दिख रहा है, ये हमारे PSU को थोड़ा सा ऊपर रखता है ताकि हमारा PSU गर्म ना हो और हीटअप ना हो और डैमेज ना हो, ताकि इससे हमारी परफॉर्मेंस PSU की और अच्छी हो जाए। ये हमारा क्लोजअप लुक है, आप देख सकते हैं। तो गाइस ये था हमारा गेमिंग केस। आप खुद ही देख सकते हैं कि कितने अच्छे RGB लगे हुए हैं। 4 RGB फैन फर्स्ट प्लेयर की तरफ से हमें मिले हैं और इसका लुक देखकर प्रीमियम है। अगर आप अपने सेटअप पे रखते हैं तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और अच्छी फीलिंग आएगी वो काम करते हुए। ये जो आपको केस दिख रहा है ये मैंने लिया है 13,500 का। ये लिया AU टेक्नोलॉजी से। आप अपना रिव्यू दीजिएगा, आपको बताइएगा कैसा लगा, कमेंट में मेंशन कीजिएगा और लाइक सब्सक्राइब शेयर भी कीजिएगा। तो वीडियो खत्म करते हैं। अल्लाह हाफिज।